हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आजकल हम लोग आए हैं पहाड़ में घूमने के लिए, मेरे गांव, मेरे मायके में, जो मेरा पुराना गांव है। तो यहाँ से बहुत सारे ब्लॉग मैं आप लोगों से शेयर करूँगी, आप लोग देखते रहिएगा आगे में। तो आज दिन का खाना खाने के बाद 2 बज रखे हैं और बंदर आए हैं। सब लोग बंदर भगाने में बिजी हैं और सभी लोग बंदर भगाने में बिजी हैं। ऊपर में है मेरा घर, वो देखिए, अभी मैं दिखाऊंगी बाद में आपको। और अभी हम कहाँ जा रहे हैं? जंगल जाएंगे। जंगल में रास्ते रास्ते घूमते घूमते देखेंगे। काफी 10 साल, 12 साल, 13 साल, 14 साल बाद आ रहे हैं अभी हम पहाड़ ना। हाँ, 13-14 साल बाद हम लोग इधर आए हैं पहाड़ी इलाके में घूमने के लिए। और अभी खाना खा के ना घर में क्या करना है, बोर्ड पगडंडियों में समझ के चलना। और रास्ता देखिए कैसा है, पहाड़ी रास्ता, बिल्कुल पतला पतला रास्ता होता है। और ये देखिए उछल रहा है ना, ये तो उससे जा रहा है, जंप मार। रियान कैसा लग रहा है? अच्छा, मजा आ रहा है। जंगलों में घूम रहा है जेड़, जंगली मैन बन गया, जंगल मैन ना। हाँ चल, अभी मैं तुझे कुछ दिखाऊंगी नीचे। हाँ, मैंने सब कुछ ये कुमर लगेंगे। मैंने सब कुछ देख लिया नीचे में। तो अभी हम लोग जा रहे हैं नीचे पे। तेज पत्ता का एक बहुत बड़ा सा पेड़ है, तो सोचा अभी क्या करना है, बैठ के, एक तेज पत्ता का पेड़ है और पेड़ से पत्ते तोड़ के लेके सुखा के लेके जाएंगे अपने साथ। वहाँ बहुत काम आएगा, चाय में डालेंगे और बहुत कुछ होता है यार, तड़के वड़के में डालेंगे। तो नीचे पे देखिए कैसा ये जंगल सा है बिल्कुल अभी, और ये पतला सा रास्ता है, ये वाला रास्ता। ये रास्ते में हम लोग जा रहे हैं। हमारे देखो ये गाइड को देखिए पीछे और गाइड दिखाती हूँ आपको, वो है हमारे गाइड। वो देखिए हमारे बूबू, कुन्नू बूबू। हाँ, ये गाइड है, ये हमको दिखाएंगे पेड़ कहाँ पे है और कैसे तोड़ना है। चलिए कुन्नू बू, हाँ चलो आगे आप चलो, हम पीछे पीछे आ रहे हैं। जानवर का भी खतरा है, वाइल्ड एनिमल्स का भी। बंदर है, बंदर ज्यादा, बंदर भगाने में बिजी है। वो देखो कैसे रास्ते होते, पहाड़ दिखा दो यार। ये देखो, ये जा रहे हैं, आराम से चलना है। ये हमारे गाइड, ये आगे आगे, हम इनके पीछे पीछे चलते हैं और तेज पत्ता ठीक से तोड़ के लेके आते हैं। हाँ चलो चलो, अरे हाथ में नहीं। चलो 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 मम्मी, क्यों आ रही है? ओ चलो चलो, एक दूसरे के पीछे चलते हैं और तेज पत्ता तोड़ के लेके आते हैं जंगलों से। मजा आता है पहाड़ों में ना ऐसे चलने में भी, इसका भी एक अपना मजा है। कितना शहरों के रोडों में चलो, ये चलो, बिल्कुल ट्रैफिक हर जगह, लोग ही लोग, शांति वातावरण, कुछ अपने लोग और मजे लो। हाँ, और रास्ता देखो, ये रास्ता बना बना के चलना पड़ता है पहाड़ों में। ये देखिए कोई जगह ऐसा होता है कि रास्ता बना भी अभी रहे और चल भी उसी में रहे हम लोग, क्योंकि बहुत ज्यादा झाड़ हो गए ना इधर में। अरे और रास्ते में हमको मिला ये हरड़, इसको बहुत कम लोग जानते होंगे। ये खांसी, जुकाम, बुखार सब कुछ ठीक करता है। हरड़ क्या मिला बयान? हरड़ ये जड़ी बूटी है पहाड़ की, खांसी होने पर खाया जाता है इसको, घोटा बोट उमल में। तो बहुत सारे हरड़ मिले। पहले हम लोग ये हरड़ को इकट्ठा कर लेते हैं, जंगली जड़ी बूटी, उसके बाद तेज पत्ता लेंगे अभी। तो हम लोगों ने जमा कर लिए हैं हरड़ खांसी जुकाम के लिए, ये जमा कर दिया है, इसको रख देते हैं। अब लेते हैं तेज पत्ता। पीछे से मम्मी भी आ गई हैं। ये देखो हमारे पीछे पीछे, मम्मी को भी चैन नहीं आया, पीछे पीछे आ गए। ओह, हमारे कुन्नू गाइड को देखो, गाइड तो लग गए वहां पे, वो पेड़ में चढ़ के तोड़ने लग गए तेज पत्ता। वो देखिए, वो कुन्नू तोड़ने लग गए हमारे तेज पत्ते के पेड़ में चढ़ के। अरे बयान क्या इकट्ठा कर रहा है? क्या मिल रहे हैं? हरड़ दिखा तो, छोटा बच्चा कैसे दिखा तो। हाँ, इकट्ठा कर दिया इसने। जा अम्मा को दे दो सारे। हरहर देखो, इतने सारे हरहर गिरे हैं, देखो हरहर। ये है तेज पत्ते का पेड़ हमारा, तेज पत्ता। ये देखिए बिल्कुल हरा हरा तेज पत्ते का पेड़ ये। और हमारे कुन्नू चढ़ेंगे अभी पेड़ में। लोटी ना जना कुन्नू, माँ जान रुको तुम लोटे लागती। अच्छा मेल खाटन छे। ये देखो तेज पत्ता लाते हुए, तेज पत्ता पहाड़ के पत्ता दराती। चल पड़े अब।
ये मेरा बॉय ध्यान सिंह, तो मम्मी आती है लागन उन्ना समझे वो लागन और ये काफी समय बाद आई तो बस जंगल देख के खुश हो गई मम्मी यार। ये देखो हमारी कुन्नू ये भी एक प्रकार एक टाइप का फ्रूट है, पहाड़ का फ्रूट, जिसे किरमोड़ा क्या बोलते हैं इसको मंजू? किरमोड़ का मतलब एक ट्री है, इसमें फ्रूट लगते हैं, काफ़ी बढ़िया रहता है, टेस्टी है बहुत। अभी लगे ही नहीं, क्या दिखा रहे उनको? मतलब दिखा ना, जस्ट एक पेड़ होता है पहाड़ फ्रूट। ये देखिए हमारे गांव के खेत, कितने अच्छी हरियाली, बिल्कुल सीढ़ीदार खेत है इधर में, है ना? कैसा लग रहा है हमारे गांव में? हम अभी पंख लगा अच्छा, वो देखिए इस साइड है मेरा गांव, और जो पहाड़ के उस साइड दिख रहा है ना, उधर है मेरा ससुराल वाला गांव, मतलब जहाँ मैं कल गई थी। और इस पहाड़ के उस साइड इनका गांव, और पहाड़ के इस साइड मेरा गांव पुराना, जहाँ हमारे पूर्वज रहा करते थे। और सभी लोग जा रहे हैं, देखिए तेज पत्ता इकट्ठा करके हम लोग चल रहे हैं। और ये पेड़ों में पड़े हैं लंगूर। क्या है बियान? लंगूर। लंगूर खाते भी। हाँ चलो जल्दी चलो। ये कहाँ से आ रहे हैं? कहाँ से आ रहे हो तुम लोग? महक, बस तुम्हें अच्छा लग रहा है ना, ऊपर नीचे भाग रहे हो इधर। बाप रे, आंवले देखो तो इसमें पत्ते कम है, आंवले ज्यादा है। ये पेड़ में पता नहीं कैमरे में दिख रहा है नहीं दिख रहा है, इतने सारे आंवले लगे हैं। ये हाँ की हन कुन्नबू का संधि ठीक है नहीं है? ओ देखिए उस पेड़ में ना बहुत सारे लंगूर आ रखे हैं, वो नहीं दिख रहे हैं, बिल्कुल पेड़ों में छुप जा रहे हैं। ओहो ये हमसे ज्यादा मजे बच्चे ले रहे हैं। कैसा लग रहा है महक पहाड़ आके? हैं? दीदी के साथ है। अब मैं दिखाती हूँ आपका यहाँ का बिल्कुल बिस्लेरी वाला पानी, ठंडा ठंडा नौला। देखिए ये है नौला, इसमें एनी टाइम पानी रहेगा। ये है हमारा पहाड़ों का बिस्लेरी पानी। बिल्कुल ठंडा पानी मिलेगा इसमें, साफ पानी। नीचे से लग रहा होगा कि गंदा है, लेकिन है नहीं, बहुत साफ पानी होता है। ये देखिए मीठा मीठा, पीने में भी इतना अच्छा लगेगा। गर्मी में होता है ठंडा और ठंडे में होता है गर्म। हम लोग ने बचपन में बहुत पानी पिया था इधर से। ये ध्यान, पानी डुबकी मत मार देना उसमें। चल अब चलो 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 चलो। इसमें हम डुबकी भी मार सकते हैं। ये पानी पीने के लिए लोग मैक्सिमम लोग ना घड़े में डाल के अभी भी गांव में इसी पानी को लेके जाते हैं पीने के लिए। ये है नौला। अभी मैं आपको धारा भी दिखाऊंगी मेरे गांव की, उसमें भी बिल्कुल ठंडा पानी। हाँ पियो, ये देखो ठंडा ठंडा पानी। हाँ सच में दिखाऊंगी। गंदा है, नीचे काई लगी है। काई लगी। हाँ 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 पी सकते हो। नीचे काई लगी है, पर ये देखो, सच में ये बहुत सुंदर पानी है। है। ये मत पी, आजा। अभी नहीं पिएंगे क्योंकि यहाँ देखो, फोटो खींच रही हूँ मैं तुम्हारी, बैठो। हमारे कुन्नबू देखो बिल्कुल लंगूरों को भगाते हुए। लंगूर जो है ना पेड़ के अंदर छुप जा रहे हैं। ये ना खेती बर्बाद कर देते हैं बेचारा, जो सब्जी वब्जी लगाते हैं ना। हाँ क्या क्या करते हैं बताओ तो? अरे फ्रूट लगे होंगे यहाँ पर, संतरा, ऑरेंज, ये सब फ्रूट खा देते हैं। बनाना है ना, खेत में जो भी लगा रहता है, क्या है, सबसे वर्षों पालक की सब्जी सब खा देते हैं, और नुकसान करते हैं बहुत। वो दे एक पेड़ से दूसरे पेड़ में ऐसे जम मार मार के ना, ये भगा भगा के लोग इनको परेशान। चलो अब ऊपर को चलेंगे। ये दोनों पापा बेटे लंगूरों को देख रहे हैं। पहली बार देख रहे हो क्या लंगूर? ओए लंगूरो दोनों लंगूर मेरे लंगूरों को भगा रहे हैं। आजा। ये है हमारा गांव है। ये हाल है लंगूरों के, कैसे भागम भाग चल रही है लंगूर की। ये है हमारा घर, नीचे से आए ऊपर को। ये ताई का है और वो वाला है हमारा। दिखाती हूँ अभी ऊपर से। 4 परिवार है इसमें, देखिए 2 ये पहले के और 2 ये वाले।
हमको ले जाए। ये है हमारी ग्रेट खलीताई। खलीताई है, खली गांव की खलीताई। ने क्या करना है? खोटना लग रहा है। कब है तेरे नाना तेरे ले चाली वीडियो अब भालू मारने वाली। हाँ भालू से, हाँ भालू से भी पूछो कैसे भालू से लड़ने वाली ताई है हमारी ये। भालू को मार के आई है ये ने। अब कॉली हाँ स्टोरी में मोबाइल में कॉली ने ओए ओए। ये है हमारी ताई, ये है ताई का मकान और ये वाला है हम लोग का मकान। ये ओह, ये है हमारे बूबू का घर पूर्वजों का। और एक घर के मालिक बैठे हैं ऊपर में। और मेरी पूजा थी तो इसलिए पापा लोग भी घर आए हैं। हाँ असली मालिक हल्द्वानी में ही है, इधर आ नहीं पाए वो। पुश्तैनी घर बोल। पुश्तैनी घर हमारा, पुश्तैनी घर के दूसरे मालिक ये हैं। ये कितना अच्छा हो रहा है देखिए। पालक देखिए, मेथी, लहसुन लगा रखे है। ये हमारा तो घर के आसपास सब बैठे हैं। और अब करते हैं ब्लॉग की एंडिंग, बाद में दिखाऊंगी और चीज़ें आप लोग को। मम्मी लोग तो यहाँ देखिए तेज पत्ते को पत्ता अलग करके सुखाएंगे भी। हाँ अभी तो बहुत कुछ दिखाऊंगी मैं आपको पहाड़ का। आज जुड़े रहिएगा। अच्छा मेरी ये देखिए, ये मम्मी लोगों ने कितनी सारी लकड़ियाँ इकट्ठा कर रखी हैं। ये पूरी लकड़ियाँ फाड़ के यहाँ पे ना गैस चूल्हा भी जलाते हैं। और मैक्सिमम लोग क्या करते हैं ठंडे के टाइम में ऐसे लकड़ियों का स्टोर कर देते हैं। इसी में खाना बनता है और इसी में जो है खाना बनाया जाता है। आग सेकने के काम सब बहुत सारी चीजें हैं। ये और लकड़ी फाड़ने वाले हमारे कुन्नू बुबू। ये अभी आए हैं, ऐसा नहीं है कि इधर ही रहते हैं। एक हफ्ते पहले आके इतना कुछ कर दिया है मम्मी ने भी और हमारे कुन्नू बुबू ने भी। तो आगे की और चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगी इस तरह से पहाड़ में क्या क्या चीज़ें होती हैं, कैसा कैसा है। और क्योंकि यहाँ पे ना मेन क्या होता है, हम लोग को कम मिलता है आने के लिए। मैं ही खुद 10-12 साल बाद आज इधर आ रही हूँ, तो कभी कभी हम लोगों को ये चीज़ें दिखने के लिए मिलती हैं। तो मैं आपको दिखाऊंगी आगे और बहुत सारी ब्लॉग बनाऊंगी जो जो चीज़ें पहाड़ में होती हैं। नज़ारा, पानी, हर चीज़ में बेस्ट है मतलब पहाड़ों में ना। अभी 15-20 दिन में यहाँ रहूँगी, पता ही नहीं चलेगा कब हमारे दिन निकल गए। तो बहुत सारी चीज़ें मैं कैप्चर करूँगी देखने के लिए भी, और मैं भी आगे देख पाऊँ, मेमोरी के लिए मैं इन चीज़ों को रखूँगी। तो चलिए अब आपसे मैं मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट ब्लॉग या नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक आप सभी को बाय बाय।